मेरा नाम विष्णु पांडे और आप देख रहे हैं बिंग सरस्वती यूट्यूब चैनल। बिहार की राजधानी पटना, वहां पे अभी बाढ़ की हालत बनी हुई है। पूरी सड़कों में पानी जमी हुई है और ये पोल खोल रही है नीतीश कुमार की सीवरेज फैसिलिटी की। अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा कि किस तरह मुसाफिरों को परेशानी हो रही है रोड में। और वहाँ पे एक सीवरेज की भी व्यवस्था की गई थी जिससे पानी ना जमे, लेकिन म्युनिसिपल पार्टी और नीतीश कुमार की सरकार की व्यवस्था साफ तौर पे जाहिर हो रही है कि कैसी व्यवस्था है उसकी। तो आइए ये वीडियो है कंकरबाग की, जहाँ पर पूरा बाढ़ का समस्या उत्पन्न हो रही है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये वीडियो थी कंकरबाग की, जो अभी बाढ़ की चपेट में आई हुई है। बिहार में बाढ़ की समस्या हमेशा उत्पन्न रहती है। बिहार की जो सरकार है, नीतीश गवर्नमेंट की जो सरकार है, इस समस्या में उनको विचार करना चाहिए। इस गंभीर विषय में उनको विचार करना चाहिए था, लेकिन सभी सरकार की तरह ये भी सरकार नाकाम रही है। इसे इतना शेयर करें कि नीतीश गवर्नमेंट की सरकार होश में आए और उनके आँख खुले। तो अभी तक हताहत की कोई सूचना नहीं मिली है और कितना माल का नुकसान हुआ है ये भी नहीं मिली है सूचना। इस बारे में कोई भी अपडेट मिलेगा मैं फौरन इसी चैनल पे आपको अपडेट दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।